नमस्कार दोस्तों, मैं अमिता आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल AKH अमिता में। आज मैं आपको होममेड कफ सिरप बनाना सिखाऊंगी, पर उससे पहले आप मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने 2 चम्मच कद्दूकस करके अदरक ले लिया है और अब मैं ये शहद लूँगी। मैंने पतंजलि का शहद लिया है, आप किसी भी कंपनी का शहद ले सकते हैं। ये अदरक है और इसे मैं छन्नी की हेल्प से जूस निकाल लूँगी अदरक का पूरा। ये देखिए, मैं अच्छे से इसे दबा कर मैं पूरा जूस निकाल लूँगी। तो ये जूस देखिए मेरा निकल गया है और इसे अब मैं गर्म कर लूँगी। मैंने इसे गर्म करने के लिए एक बड़ा चम्मच लिया है, आप कोई किसी भी बर्तन का यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें गर्म करूँगी और ये मैंने इसे निकाल लिया है जूस को और मैं इसे गर्म करूँगी जब तक कि इसके अंदर बबल्स ना आने लगे। ये देखिए गर्म हो रहा है और अब ये देखिए किनारे किनारे से बबल्स आने शुरू हो गए हैं। ये गर्म हो गया है, अब इसे मैं बंद कर दूंगी और इसे मैं फिर से कटोरी में निकाल लूँगी। अब इसको हम तुरंत निकाल लेंगे, नहीं तो ये जमने लगता है। और अब मैं इसमें गरम जूस में मैं 1 चम्मच शहद मिलाऊंगी। अगर आप डायबिटिक पेशेंट हैं तो थोड़ा कम मात्रा में डालें और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगता है, ऐसा नहीं है कि बहुत कड़वा लगेगा। बच्चे और बड़े सभी पी सकते हैं। देखिए मेरा कफ सिरप जो है तैयार है, तो आप जो है इसे ज़रूर यूज़ करें और बच्चों को बड़ों को किसी को भी दिया जा सकता है और इससे चाहे जैसी भी खांसी हो उसमें आपको तुरंत आराम मिलेगा। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।